वेलकम बैक टू माई चैनल सूरज टेक्निकल। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास एक फ़ोन है जो कि फुली वाटर डैमेज है। आपको दिख रहा है, पानी दिख रहा होगा यहाँ पे इस तरह से। और इस बोर्ड का भी काफ़ी बुरा हालत है। तो इस फ़ोन को देखते हैं चालू होता है कि नहीं होता है। और अभी बारिश का टाइम है तो आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि इसका रेन कवर जो आता है 50 रुपये का मिलता है इसका रेन कवर। आप फ़ोन का रेन कवर लगा के रखिए ताकि आपका फ़ोन सुरक्षित रहे।